डॉगेश भाई ये वाले से पूछो, इस ये पे वाला? शक हो रहा है, इससे पूछ पूछो। लेते, रुको। हाँ इससे वे, पूछो, पूछो तो पूछो। तुम भैया का जूता चुराए हुए हैं? उससे भी पूछो, वो देखो वो थोड़ा शांत बैठा है, मैं उसके ऊपर शक हो रहा है, पूछो पूछो। बताएगा नहीं ना तू। ये लोग यहाँ बोलते नहीं, एक तो ये लोग हरी पत्ती खाते अच्छा कोई उस नशे वाले से वाली। पूछ ले चल के एक बार। हाँ हाँ, बात करते हैं, 1 मिनट रुको। क्यों बे, हकाओ जरा इसको, जरा कस के। दादागिरी दिखा रहे हैं बैठ के? हैं भैया का जूता चुराई से? डॉगेश भाई बोल तो रहा नहीं है, कैसे पता करोगे आप? सूंघ के बता देंगे, आप टेंशन नहीं लो। अरे जल्दी करिए। पता चल गया, चलो आओ मेरे पीछे आओ। चले? अभी बताते कहाँ छुपा के रखी से।